हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल हमारे AR रहमान मेडिसिन में। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं बदलते मौसम को लेके। आप देख ही रहे हैं कि ठंडा भी हो रहा है, तो ऐसे में क्या है कि घर घर जो है वो छोटे हुए, बड़े हुए या बच्चे हुए, तो खांसी की प्रॉब्लम आए दिन हो ही रही है। तो हम आपके लिए ऐसे में खांसी के प्रोडक्ट को लेके आए हैं और हम बात कर रहे हैं मैनकाइंड के प्रोडक्ट की, जो कि अस्थाकाइंड, आपने नाम सुना होगा, अस्थाकाइंड DX और अस्थाकाइंड LX। मैं अस्थाकाइंड DX के बारे में आपको ये स्क्रीन पे दिखाता हूँ। ये अस्थाकाइंड DX सिरप है दोस्तों। ये अस्थाकाइंड DX दोस्तों ये ड्राई कफ खांसी के लिए है। जैसे कि आप देखते हैं गला चोक होता है, कई मरतबा जो है ऐसा लगता है कि गले के अंदर जो है सूखी खांसी जो है शुरू हो जाती है और कुछ बलगम के नाम से कुछ भी नहीं निकलता, खाली हल्का जो है चिपचिपा पानी होता है, जिसकी वजह से हमें खांसी जो है हमारी रेगुलर बनी रहती है और काफ़ी ज़्यादा सांस भी फूलने लगती है। तो ऐसे में दोस्तों हमें करना है क्या है कि अस्थाकाइंड DX जो सिरप है उसका हम यूज़ करेंगे। ये आपको हर केमिस्ट शॉप पे मिल जाएगा, हर मेडिकल स्टोर पे। तो आप इसको अस्थाकाइंड DX, जब आपको ड्राई खांसी हो, जब आपको सूखी खांसी हो, आपको गला चोक सा करे, तब आप जो है अस्थाकाइंड DX का यूज़ करें और इसका ही यूज़ करें। आपको इंशाल्लाह ये दिन में क्या है, दिन में 3 बार ले लीजिएगा। 10 ml जो है आप दिन में 3 बार लेंगे। और जो बच्चे हैं जैसे कि 7 साल, 8 साल, 9 साल, 10 साल, जो 7 से लेके 15 साल की एज के हैं, वो 5 ml दिन में TDS ले सकते हैं। और जो 2 साल या 3 साल या 5 साल, जो 7 साल तक के हैं, 2 साल से 7 साल की एज के, तो वो अस्थाकाइंड DX उनको आप 5 ml सुबह शाम देंगे। तो आप ये अस्थाकाइंड DX जो है वो सूखी खांसी में दीजिएगा, इंशाल्लाह बेनिफिट 100% मिलेगा। आई होप, मुझे उम्मीद है आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों आपको ऐसी अच्छी वीडियोस की जानकारी के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और आप खुश रहें, आप जुड़े रहें। अल्लाह हाफ़िज़।